हरा भाई हेलो दोस्तों, ये देखो आज जोगिंदर भाई क्या खिलाने वाले हैं। मीडियम में 270 का होगा, 300 ग्राम मटन, एक चुस्ता आ जाएगा। अच्छा, एक चुस्ता आ जाएगा, एक गर्दन ये वाला आएगा पीस आ जाएगा, मटन चुस्ता। एक नल्ला आ जाएगा। और इसको हम देखते हैं तराजू पर तौल के कितना होता है। दोस्तों देख के मजा आ रहा है तो वीडियो को पहले दबा के लाइक कर दो। कितना भाई साहब ने बढ़िया बनाया मटन। फट्टी तो नहीं, बच्चा नहीं खा सकता है। अच्छा, ये 270 का चुस्ता अगर बड़ा होगा तो फिर चुस्ता का साइज में फिर पीस कम जाएगा। अच्छा, प्यारा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। कितनी बढ़िया कलेजी ये फ्री में डाल देते हैं भैया। अच्छा, ये फ्री में डालते कलेजी? जी भैया, देखकर दिल खुश पैसा हो नहीं गया। लेते हैं? जी भैया नहीं लेते हैं। ओह, ये देखिए पूरा के पूरा थाली में कलेजी